बड़ी खबर आ रही है, ईरान ने सऊदी अरब की जो सबसे बड़ी रिफाइनरी है आरामको, उस पर हवाई हमला किया है। रिफाइनरी को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा है, जिसके कारण जो है सऊदी अरब ने रिफाइनरी को बंद करने का फैसला किया है। वहीं दूसरी ओर कुवैत ने अमेरिका के ही फाइटर जेट्स को निशाना बना लिया है। कुवैत का जो एयर डिफेंस सिस्टम था वो कंफ्यूज हो गया था, उसको ऐसा लगा कि ईरान की मिसाइलें जो है अटैक कर रही है कुवैत के ऊपर, जिसके कारण एयर डिफेंस एक्टिव हो गया और 3 अमेरिकी फाइटर जेट्स को गिरा दिया। ये अमेरिका को भारी नुकसान है और ये लड़ाई अब सिर्फ ईरान और इजराइल के मध्य सीमित नहीं रही है, इस लड़ाई ने पूरे मिडिल ईस्ट को अपनी चपेट में ले लिया है। मिडिल ईस्ट, ईरान और इजराइल से संबंधित पल पल से जुड़ी अपडेट के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक और शेयर भी करें।